भले ही फाइटर जेट उड़ते हुए आपको बेहद कूल लगे, लेकिन क्या आप जानते हो कि अंदर बैठे पायलट को आखिर कैसा महसूस होता है? दरअसल जब कोई पायलट हाई स्पीड से फाइटर जेट को उड़ाते हैं, तब उनके ऊपर भयंकर जी फोर्स का दबाव पड़ता है, जिसमें शरीर और दिमाग पर ग्रेविटी का जबरदस्त असर होता है, जिससे पायलट को अचानक अपना शरीर बहुत भारी महसूस होने लगता है और तो और सांस लेना भी मुश्किल हो जाता है और आंखों में अंधेरा छाने लगता है। आम इंसान के लिए इसे सहना लगभग नामुमकिन होता है। ये जी फोर्स हमें मेले में झूला झूलते वक्त हल्का सा महसूस होता है, जिसके दौरान सबकी चीखें निकल जाती हैं, लेकिन ये फाइटर जेट के मुकाबले 10% भी नहीं है। तो सोचिए, ये पायलट हर दिन इस चुनौती का सामना करते हैं, वह भी सिर्फ और सिर्फ अपने देश की सुरक्षा के लिए।